अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब? ठीक हैं। हमारी तो तैयारी हो चुकी है जी वहाँ पे जाने के लिए। पहले रास्ते में नाश्ता करना है और उसके बाद इधर आए थे शारजा पाकिस्तान। इनकी एक रिलेटिव है, उसकी डेथ हो गई, जनाजा पढ़ने के लिए। ये एक ही कब्रिस्तान है पूरे शारजा का। ये वाला बहुत बड़ा है, इसकी बैक साइड पे है क्रिश्चियंस का कब्रिस्तान भी है। जब वो निकले थे ना दुबई को जाने वाली ट्रैफिक सारी मेन रोड है ना, शेख मोहम्मद साइड रोड। इस रोड की वजह से यार रास्ते फ्री से शुरू हो गया ना। लो हो गया आगे की और ज़्यादा होगी। कल शाम को देखी थी ना कितनी रश थी। आपने बोला था भाई है रश, पहले कोई नहीं थी। ये है ना, हमें पता है ना। अभी आगे स्कूल में छुट्टियाँ होंगी फिर काम हो। ये सुबह जा रहे हैं जी नाश्ता लेने के लिए। ये सुबह आ गया जी नाश्ता लेके। सुबह क्या क्या लाई? ना पराठा। सुबह सुबह लोडिंग जा रही है, मशीन जा रही है जी अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हम जा रहे हैं लंच के लिए। अभी यहाँ देखते हैं ये रेस्टोरेंट में क्या अच्छा है, हमारे भाई क्या खाने वाले हैं। मगर के हमको लेके तो आए हुए हैं लंच, मगर के देखते हैं मूड चेंज हुआ तो फिर यहाँ से ही यहीं पे ही हैदराबादी बिरयानी खा लेते हैं। चले ठीक है, फिर इंशाल्लाह फिर मिलते हैं फिर। अस्सलाम वालेकुम। फिर से वापस आ गए हम। तो हम गए हुए थे जबल अली, लंच तो हो गया। अभी हमारे पास बज रहे हैं कुछ 5:50 हो रहे हैं। अभी हम घर जा रहे हैं, वापस ही में हैं। और जब जो खुशी में जो बिरयानी खिलाया था, मेरे को लड़का हुआ था इसलिए मैं जब ले खिलाया था। मुबारक हो गई दोबारा से, मुबारक हो। नाम क्या रखे आपने? खैर मुबारक। घर वाले तो 7 बोल के रखे, मैं अपनी तरफ से अल्तमश बोल के रखा हुआ हूँ। माशाल्लाह। उसका मीनिंग क्या था? मीनिंग बहुत अच्छा होगा। अल्तमश बोले तो बादशाह। बादशाह, माशाल्लाह। चले ठीक है, फिर इंशाल्लाह फिर से मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम, फिर से वेलकम आप सबका। तो यहाँ पर थोड़ा सा हवा चल रही है बहुत, तो मट्टी पूरी धूल धूल हुई है ना। आज रेगिस्तान में जो आते हैं ना वो मट्टी देखें कितनी तो मट्टी धूल ये वो सब, और ऊपर से ये भी देखें आप, आसपास पूरा कुछ दिख रहा नहीं। तो कभी कभी ऐसी हवाएं चलती हैं इधर तेज। Buy a home in Mamu or Banjha with 2 million dirhams or more and you'll automatically qualify